वेलकम टू सरबरार यूट्यूब चैनल। ये आज का वीडियो उर्दू में है और एक बहुत ही कॉमन टॉपिक पे है, लेमैन के लिए है। आप शेयर कर सकेंगे हर एक अपने दोस्त, रिश्तेदार, फ्रेंड्स को। तो ये मौजू मेरा ये है कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि बूंद के जब हल्की बारिश हो, कुछ बूंदें पड़ें, उसी वक्त जो है बिजली चली जाती है। ये कॉमन फैक्टर है पाकिस्तान में, आप देख रहे होंगे। तो ऐसा क्यों होता है? इसको समझने के लिए मैं एक मिसाल भी देता हूँ और फिर उसके बाद ये बताता हूँ कि इसमें क्या सही है, कहाँ तक गलत है। ये बात तो सही है, लेकिन ये ऐसा क्यों होता है, उसमें क्या हल है सही, और क्या हो रहा है पाकिस्तान में, यानी डिस्कोज में भी और के इलेक्ट्रिक में भी। मिसाल मैं ये देता हूँ कि देखें, जब हल्की बारिश हो तो आपसे कहा जाता है गाड़ी आहिस्ता चलाएं। क्यों? इसलिए कि जो सैंड और केमिकल, डीजल सब रोड पे पड़ा होता है, उससे पानी पड़ने से वो फिसलने लगता है। ये आम हालत में नज़र नहीं आता और ना ही फिसलन में कन्वर्ट होता है, वो स्लिपरी हो जाता है। तो कहा जाता है कि गाड़ी हल्की चलाओ, हल्की बारिश हुई है, बहुत ख़तरा है। अच्छा, तेज़ बारिश हो तो बिल्कुल ये ख़तरा नहीं होता है, क्योंकि सारा केमिकल बह जाता है। कोई नहीं आपको कहता कि बड़ी तेज़ बारिश हुई है, गाड़ी जो है आहिस्ता चलाना रोड पे। उस वक़्त आप देखें कैसा तेज़ गाड़ियाँ चल रही होती हैं पूरी दुनिया में। यही फिनोमेना बिजली पे भी एप्लीकेबल है। देखिए, इंसुलेटर्स जो होते हैं, आपको पता है ना, जो तार हैं उनके दरमियान और जो अर्थिंग का पोल होता है उसके दरमियान में एक चीज़ लगी होती है, जो कि हम उसको कहते हैं इंसुलेटर। कोई भी पोर्सिलिन का, गिलास का, प्लास्टिक की चीज़, ये इंसुलेटर है। आम आदमियों के लिए बात कर रहा हूँ, इसलिए इस तरह बता रहा हूँ। तो उस इंसुलेटर पे डिपॉज़िट जम जाते हैं, केमिकल डिपॉज़िट होती है, डस्ट होती है उसके ऊपर केमिकल जमते हैं, उसके ऊपर और बहुत से जो बुखारात हैं। कहीं आग लगी तो धुआं उठा तो कार्बन भी जमा हुआ, और जब उसके ऊपर पानी की थोड़ी सी छींटें पड़ती हैं तो साफ़ नहीं होते, बल्कि वो एक कंडक्टिंग पाथ प्रोवाइड कर देते हैं, और उस कंडक्टिंग पाथ की वजह से वो फ्लैश ओवर हो जाता है, फेस टू ग्राउंड फॉल्ट हो जाता है। यानी जो गर्म तार है, लाइव वायर है, वो ग्राउंड के साथ टच हो जाता है। उस के ज़रिए जो एक कंडक्टिंग पाथ या करंट फ्लो होने लगता है बिटवीन द फेज एंड ग्राउंड, उसकी वजह से वो ट्रिपिंग हो जाती है, फ्यूज़ उड़ जाता है, ब्रेकर ऑफ हो जाता है। तो इसलिए थोड़ी सी बारिश होगी तो हमेशा बिजली जाएगी। उसके बाद जब बारिश होगी सब्सिक्वेंट, एक दिन हो गई हल्की सी बारिश, 8, 10, 50 फीटर बंद हो गए, और उसके बाद आप देखेंगे जब सेकंड टाइम होता है तो कम जगह बंद होती है। और उसके बाद जब बारिश कंटिन्यू होती है और तेज़ होती रहती है तो आप देखें सारी बिजली आमतौर पे ऑन रहती है। आप खुद अंदाज़ा करें इंसाफ के साथ। तो अब इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो ये फिनोमेना वर्क करता है, उससे निपटने के लिए ख़ास तौर पे डिस्को यानी वावड़ा जब भी उन्होंने ये तरीका अपनाया था कि जैसे बारिश के आसार जब बहुत ज़्यादा बढ़े और ज़रा सी बूंद पड़ी एरिया से इत्तला आई, तो वहाँ का फीडर 11 केवी का 11,000 वोल्ट का बंद कर दिया, सब स्टेशन से, ग्रिड से। उससे ये होता है कि क्योंकि देखें वहाँ रूरल एरिया है, खेतों में लोग काम करते हैं, और अगर इस तरह का कोई फ्लैश ओवर हो तो बड़ा ख़तरा होता है जानों का। इस तरह कैटल फार्म होते हैं, कैटल्स होते हैं, लोग पानी में खड़े होते हैं, नंगे पैर काम करते हैं। तो इसलिए ये फिनोमेना एक लिहाज से ये तरीका गलत नहीं है। सेफ्टी चूँकि सबसे अहम है, तो इंसानों की जान, जानवरों की, परिंदों की, तो इसलिए ये तरीका मैं नहीं कहूँगा कि गलत है फॉर सेफ्टी पर्पज़। और तार टूटने का खतरा, पोल ऐसे लगे होते हैं कि पानी के अंदर ही वो हर वक़्त सारा साल रहते हैं खेती बाड़ी के एरिया में, और नरम होते हैं। ज़रा सी हवा चल जाए बारिश के साथ तो गिर जाते हैं। तो वहाँ पर ये तरीका अगर अपना लेते हैं तो वो कोई बुरा नहीं है। यही तरीका जो है कि इलेक्ट्रिक में भी अपनाया जाता है किसी हद तक, मैं समझता हूँ। मैंने तो नहीं किया कभी, ना देखा अपने ज़माने में। अब मुझे महसूस होता है कि जैसी ज़रा सी बारिश हो तो आप देखते हैं बिजली चली जाती है। अच्छा, ये मैं बता दूं कि फ़ॉल्ट पे बिजली जाना और बिजली को एकदम बंद होना आप खुद समझ सकते हैं, इसके लिए कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं चाहिए। अगर बिजली एकदम से बड़ी आराम, प्यार, मोहब्बत से गुप से बंद हो जाए तो समझो किसी ने बंद किया है। और अगर ये इस तरह ना हो और थोड़ा-सा कोई फ्लक्चुएशन हो, कोई सर्ज आए, कोई आपको झटका महसूस हो, कोई हल्की-सी ऐसी महसूस हो कि वोल्टेज में कमी ज़्यादती, तो समझो फ़ॉल्ट पे हुआ है। इसीलिए लोड शेडिंग में आप देखते हैं कि फ़ौरी बंद हो जाती है, कोई किसी किस्म का झटका नहीं आता। अगर आपकी बूँदें पड़ते ही इस तरह से बिजली बंद हो जाए कि कोई भी सर्ज ना महसूस हो, हल्का-सा भी,
तो आम तौर पे 99.5%, 99% इसका मतलब होगा फीडर बंद किया गया। पहली बारिश में सेफ्टी के लिए सही है, लेकिन ये जो तरीका है ये अर्बन एरिया के लिए इतना कोई नहीं है जिस तरह के अपना लिया गया। इसके कोई नॉलेज बेस नहीं है। ये खामखाई के लिए एक तकलीफ देने वाली बात है आवाम को, और केसी का के इलेक्ट्रिक का रेवेन्यू भी कम करने वाली बात है जो भी ऐसा कर रहा है। चलें, आप पहली दफ़ा में कर लें, लेकिन अब तो मैं देख रहा हूँ कि जहाँ पर मैं इवन रह रहा हूँ, ब्लॉक 4 गुलशन इकबाल, कोई ऐसा यहाँ खेती बाड़ी नहीं हो रही है, कोई यहाँ पर फसलें नहीं खड़ी हुई हैं। और जब भी बारिश होती है बिजली बंद हो जाती है। रिकॉर्ड निकाल के देख ली जाए पिछले 15 दिन महीने का जब से बारिश हुई है। तो इसका मतलब ये है कि ये फीडर ऑफ किया जा रहा है, और ये बिल्कुल गलत है। क्योंकि बारिश में, पहली बारिश में चलो सेफ्टी आपने कर लिया, आप हर दफ़ा करके इक्विपमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आप जो है स्विचिंग सर्जे जा रहे हैं सिस्टम पे, और इस तरह लाइफ कम हो रही है, ट्रांसफार्मर की लाइफ कम हो रही है, ब्रेकर की लाइफ कम हो रही है। तो इससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, बल्कि नुकसान हो रहा है, रेवेन्यू भी कम हो रहा है। तो मैं ये के इलेक्ट्रिक से ये कहना चाहता हूँ, अपील करता हूँ कि पहली बारिश में जब बूंदों के साथ अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो चलें, कर लें। लेकिन सेकंड, थर्ड, फोर्थ बारिश में इस तरह से बिजली को बंद करना अगर कर रहे हैं, तो प्लीज़ उसको ना करें। इसमें आपका अपना नुकसान है, लोगों का तो है, लोगों ने ज़ाहिर है परेशानी है, तकलीफ़ है, लेकिन के इलेक्ट्रिक का रेवेन्यू भी तो कम हो रहा है। आपका अपना इक्विपमेंट भी तो डैमेज ही होने की तरफ चला जा रहा है। इक्विपमेंट एक दिन डैमेज होता है तो हमारे यहाँ का ये तरीका है कि पूछते हैं ड्यूटी पे कौन था, उसको सस्पेंड करो। हमारा ये तरीका है फॉल्ट एनालिसिस करने का, रूट काज एनालिसिस का हमारा तरीका ये है। तो इससे बचने के लिए, खुदा के लिए, अगर ऐसा कर रहे हैं कि ऑफ कर रहे हैं तो उनको ना करें। और आप देखें कि बिजली नहीं जाएगी, तेज़ बारिश होगी तो बिजली नहीं जाएगी, पहली बारिश में जाएगी। और मैंने मिसाल सड़क की आपको दे दी कि ये ऐसा होता है। और मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी ना करें। जहाँ ओवरहेड है, बहुत ज़्यादा गंदगी है, वहाँ पहली बारिश में ज़रूर कर लें। लेकिन अगर आप चेक करवा लें कि बिल्कुल साफ़ हो गए हैं, पिन इंसुलेटर 11 केवी 11,000 की बात हो रही है, तो बिल्कुल ना करें। आप देखिए पहली बारिश में ट्रांसमिशन लाइन भी ट्रिप होती है, और उसके बाद ट्रांसमिशन लाइनें जब बारिश ख़त्म होती है, तेज़ होती है, उसके बाद ऑन कर देते हैं। तो क्या ट्रांसमिशन लाइन पे ऐसा करते हैं कि जब दोबारा फिर बारिश हो जाए नेक्स्ट डे तो फिर उनको बंद कर दें कि जो लाइन ट्रिप हुई थी यार बंद कर दो? ऐसा तो नहीं करते ना। तो बिजली है। तो ये बात को समझने की कोशिश करें। इसलिए मैंने कहा ये एक लेक्चर अलग से बना दूँ, क्योंकि हॉट टॉपिक है। और मैं सोच रहा हूँ कि ऐसी और भी मेरे ज़हन में चीज़ें हैं जो किसी के खिलाफ नहीं हैं, जो जो आपको समझा रही हैं कि क्यों होता है, वो बिजली कंपनी के फेवर में भी हैं, आवाम के लिए भी हैं। उनके ऊपर मैं अलग से उसमें एक प्ले लिस्ट बना दूँ, जहाँ पर मेरे ऑलरेडी 600 साढ़े 600 चैनल पे वीडियो मौजूद हैं। अबरार, सही एसआर अबरार अली वीलॉग पे। और उसका नाम मैं ये रख दूँ, पता पता करो कुछ तो गड़बड़ है, पता करो कुछ तो गड़बड़ है। ऐसे बहुत से टॉपिक मेरे ज़हन में हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इसको सबको सब्सक्राइब करें, देखें, बड़े मज़े की है, बड़ी नॉलेज है इसके अंदर। और आप कम से कम के इलेक्ट्रिक को, डिस्कोस को गालियाँ देना कम कर देंगे, उनकी बुराई कम करेंगे, उनके भी मसाइल को समझें कि वो आपकी सेफ्टी के लिए फीडर को बंद करते हैं जब ज़रूरत हो। बहुत बहुत शुक्रिया।